मेडिसिन की इन्फॉर्मेशन हासिल करने के लिए मज़ीद अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही के बेल आइकन को प्रेस कर लें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब खैर वफ़ियत से होंगे। आज हम बात करेंगे दिसंबर और जनवरी और फरवरी के इमराज पर, जो इन दिनों में ख़ासकर मर्दों, औरतों, बच्चों, बूढ़ों को तकलीफ़ दे होती है। तो दिसंबर और जनवरी और फरवरी में ख़ासकर रात को नाक बंद हो जाता है, सांस मुश्किल से आता है, खांसी होती है, सांस की तंगी, नाक बंद और दिमाग भारा और इस तरह की जो आवाज़ का तब्दील हो जाना, तो बलगम का रुक जाना, बंद नज़ला हो जाना, ऐसे अमराज के लिए एक आज़मूदा नुस्खा है। वो आप अगर इस्तेमाल करें घर में तो इससे इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत से फ़ायदे मिलेंगे। तो नुस्खा नोट कर लें। पुदीना 50 ग्राम पुदीना पाउडर और अजवाइन पाउडर 50 ग्राम, गंधक आंवला सार 50 ग्राम। इन चीज़ों को अच्छी तरह से पाउडर करके महफूज कर ले और इसको जो है आधा चम्मच सुबह दोपहर शाम ताज़ा पानी से इस्तेमाल करें। इसके साथ ही दूसरा नुस्खा है, हल्दी 50 ग्राम है, मुलट्ठी 50 ग्राम है, सौंफ 50 ग्राम है। इनको अच्छी तरह से पाउडर कर लें और महफूज कर लें। एक सीर बादियान का नुस्खा तैयार हो जाएगा। पहला नुस्खा त्रियाके मैदा का था, तो ये नुस्खे जो है दोनों आप अलग अलग महफूज कर लें पाउडर बना के। ताज़ा पानी के साथ आप सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें। हर किस्म का नज़ला, बंद नज़ला, नाक की बंदश, छींकें, एलर्जी, खांसी, गले की मसाइल, सांस की तंगी और गले की सोजश और रात को नींद में तकलीफ़, बेचैनी, इन तमाम इमराज के लिए बहुत अच्छा नुस्खा है। ताज़ा पानी के साथ इस्तेमाल करें, गर्म पानी के साथ इस्तेमाल करें, शहद वाले गर्म पानी से इस्तेमाल कर लें। बहुत फ़ायदे हैं, ख़ासकर ये दिसंबर और जनवरी और फरवरी के इन दिनों में बहुत फ़ायदा देता है। ये नुस्खा खुद बनाएं और अपनी बीमारियों का इलाज हर्बल तरीके से खुद करें। हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दूसरी वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम।